नमस्कार साथियों, गोरा और बादल की कविता भाग 3। तो चलिए शुरू करते हैं। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पैराधारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से शंकित था, वह मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिट्टी दल रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया, रण मतवाले को रोका जबरन तोड़ पड़ाया। राणा चले तभी साई सेना लहरा कर आई, खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी का ललकार दुश्मन को भाग न जाने देना, रतन सिंह का शीश काटकर वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गर्जा न भेदी जयकारा। निकल डोलियां से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पद पर साई सेनापति तनिक बड़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़खड़ा था। कहा जबर से एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश ने तुम मानो तो कुत्तों की मौत मरोगे। रतन सिंह से दूर न उनकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कह के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, लगा काटने शीश बई समर में रक्त की धारा। खिलजी की अल्पसंख्यक सेना से गिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकृति का होता जैसे अगृत पापों से, फूल खिला रहता असंख्यक कांटों के तापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरह वीर उधर की विजय मंत्र पड़ा था। इस भीषण रण से दहली दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जांघों पर अरि ने छिपकर वार किया था। वहीं गिरे वीर व गोरा जबर सामने आया, शीश उतार दिया धोखे देकर मन में हर्षाया। मगर वारे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा, किया जफर पर वार जिसे पर सिर गिरा हथौड़ा। एक वार में ही साई सेनापति चीर दिया, जफर मोहम्मद को केवल धड़ के निर्जीव किया था। जो ही झपर कटा शाही सेना का साहस लराजा, काका का दर देख बादल सिंह महारुद्ध सागर राजा। अरे कायरो नीच बागड़ो छल से रण करते हो, किस बुत्ते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बन के टूटा, मानो धरती पर अंबर से अग्नि सिरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएगी बादल की रंग रंगी कहानी। अरी का भाला लगा पेट में आंतें निकल पड़ी थी, जख्मी बादर पर लाखों तलवारें खींच पड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रचक डिंगावने पह पर ले सम्मुख मृत्यु घड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर वीरवर गोरा का धर अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम वहीं जो होना था, उनको तो कण कण अरियों के सोने से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गारो बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही, रतन सिंह पर लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के सब पर भारत माता रोई थी, उस दिन अपनी दो प्यारी जवंत मक्खियां खोई थी। धन्य धरा मेवाड़ धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पद्मिनी का सत्वी से अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी है चंदन राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। धन्यवाद दोस्तों, हमारी कविता यहीं पूरी होती है। सुनते रहिए